हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हो एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक MT1601 एम्पलीफायर है जो कि NX ऑडियो का ओरिजिनल एम्पलीफायर है। तो इसका प्रॉब्लम जो कस्टमर ने बताया कि इसका जो चैनल बी है वो खर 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 करके आवाज़ आ रहा था, कभी कभी आ रहा था, कभी कभी नहीं आ रहा था। तो और जब आ रहा था तो ज़्यादा साउंड में आ रहा था, तो इसमें प्रॉब्लम आ रहा था। तो मेरे को कस्टमर ने बोला कि इसको देख के मेरे को ठीक करके दे दो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जब चैनल ए, आप देख सकते हो CICA ऊपर में मैं लगा दिया मैंने। तो यहाँ पे देख सकते हो एक काम किया है इसमें। तो यहाँ पे कोई साउंड नहीं आ रहा है, आप देख सकते हो चैनल ए पे साउंड नहीं आ रहा। जब मैं चैनल बी साउंड दे रहा हूँ तो चैनल ए पे साउंड आ रहा है। मतलब इसमें जो प्रॉब्लम है, किसी ने खोल के इसको चेक किया जो कहाँ से साउंड आ रहा था। तो उस टाइम इसमें जो चैनल बी और चैनल ए का जो वॉल्यूम जैक है उसको उल्टा लगा दिया। मतलब चैनल ए के वॉल्यूम के जगह पे उसका जैक को चैनल बी का जैक लगा दिया, और चैनल ए का जगह पे चैनल बी का जैक लगा दिया, मतलब उल्टा कर दिया। बी के जगह पे ए लगा दिया और ए के जगह पे बी लगा दिया। तो इसी में से क्या हो रहा है, जब चैनल बी का वॉल्यूम दे रहा हूँ तो चैनल ए चालू हो रहा है, और जब मैं चैनल ए का साउंड दे रहा हूँ तो चैनल बी चालू हो रहा है। और उसका जो प्रॉब्लम था वो तो था ही, पहले से ही था। खरखर करके आवाज़ आ रहा था, कभी कभी आ रहा था, कभी कभी नहीं आ रहा था। तो तो मेरे को डाउट लगा। तो मैं जो पीछे का जो ये आप देख सकते हो जो पूरा लुक इसका एम्पलीफायर का, तो इसका आप देख सकते हो यहाँ पे जब मैं बी दे रहा हूँ अभी भी आ रहा है, लेकिन इसमें खरखर करके आवाज़ आ रहा था। कभी कभी आ रहा था, कभी कभी नहीं आ रहा था। तो ये तो ऐसे नहीं चलता है, और कस्टमर भी इरिटेटेड हो जाता है साउंड के टाइम ऐसा अगर प्रॉब्लम करे तो इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो पीछे जो बोर्ड लगा हुआ है, ये जो इनपुट बोर्ड है, इसमें आप देख सकते हो यही बोर्ड प्रॉब्लम है। और इसको पहले ही खोला है किसी ने, तो उस टाइम जैक को उल्टा लगा दिया इस बोर्ड में। तो आप देख सकते हो क्रॉस ओवर बोर्ड है। तो इसमें एक IC है, आपको दिखाता हूँ इसका नंबर, और इसको रिप्लेस करके आपको दिखाता हूँ। यही IC प्रॉब्लम कर रहा था, मैं बहुत ढूंढने के बाद मेरे को मिला। यही वो IC, ये 5532D IC का नंबर है। ये कॉमन IC मिलता है मार्केट में अवेलेबल, 5532। तो इसका एक IC को ओपन करके आपको रिप्लेस करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हो ये है MT1601 का ये इनपुट बोर्ड, या तो फिर क्रॉस ओवर बोर्ड, जो भी बोलो आप। तो आप देख सकते हो तो इस IC को रिप्लेस करते हैं और रेडी करके आपको दिखाते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे है। और दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट कर देना, क्योंकि इसी तरह वीडियो आप लोगों के लिए मैं बनाता हूँ। तो अगर आपका कोई भी एम्पलीफायर में अगर खरखर करके आवाज़ आए तो वॉल्यूम दो, या तो फिर ना दो, तो भी ऐसा आवाज़ आए तो आप समझ जाना आपका जो ये जो IC होता है ऑफ एम IC यही ख़राब हो सकता है। या तो फिर किसी किसी जो छोटा सा एम्पलीफायर होता है उसमें ट्रांजिस्टर लगा हुआ होता है IC के जगह, जो कि बेस टोन या तो फिर आपका प्रीएम का काम करता है।
तो उस जगह पे वो जो ट्रांजिस्टर होता है वही प्रॉब्लम होगा। तो आप देख सकते हो ये आईसी है। तो मेरे पास ये 5534 है, तो मैं 4 नहीं लगाऊंगा, ये 5532 ही लगाऊंगा क्योंकि ये ओरिजिनल था, तो मैं ओरिजिनल में लगाऊंगा। 34 भी चलेगा, लेकिन इसमें मेरे पास 2 है, 32 है, 5532, तो मैं उसको ही लगाऊंगा। उसको रिप्लेस कर देंगे। अभी अभी नया आ रहा है अजीब तरह का प्रॉब्लम, यही प्रॉब्लम है, खर खर करके आवाज़ आता है, मतलब ऐसा लगता है किसी में फायरिंग हो रहा है, इसलिए जो साउंड आ रहा है। तो अब फायरिंग तो कुछ नहीं होता है, ये आईसी के अंदर ही कुछ गड़बड़ होता है, उस टाइम ऐसा साउंड आता है। और दोस्तों ये एकदम ओरिजिनल एम्पलीफायर है। अभी तो मार्केट में कॉपी भी आ गया है, और क्यू ऑडियो का आ गया है, क्यूडी क्यूडी भी एमटी का एम्पलीफायर बनाता है, तो वो अलग मॉडल होगा। ये एनएक्स ऑडियो का ओरिजिनल मॉडल है, और भी मार्केट में कॉपी आ रहा है अभी भी। तो ये NJW जो आता है ट्रांजिस्टर, उसमें इसमें फिटिंग है, और 5200 इसमें नहीं लगा हुआ है, या तो फिर 1943 ऐसा कुछ नहीं लगा हुआ है। तो इसमें NJW का ट्रांजिस्टर है, तो इसलिए ज़्यादा वाट ये आउटपुट करता है। और इसका इसका जो मेन ट्रांसफार्मर है वो भी बहुत बड़ा है इसमें, और जो C20 या तो फिर डायनाटेक ऐसा जो एम्पलीफायर होता है, उसका अंदर में थोड़ा छोटा ट्रांसफार्मर होता है, लेकिन वाट में ये भी थोड़ा ज़्यादा है और वो थोड़ा कम है, तो इसीलिए उसमें छोटा ट्रांसफार्मर लगा हुआ होता है। तो आप देख सकते हो मैं जैक लगा रहा हूँ, और आईसी को भी लगा हो गया है। तो ये जो ऊपर का छोटा छोटा दो जैक होता है, यही को उल्टा कर दिया, इधर उधर कर दिया, इसलिए साउंड प्रॉब्लम, साउंड ए चैनल का साउंड बी चैनल में आ रहा है, और बी चैनल का साउंड ए चैनल में आ रहा है। यहाँ पे जो जैक लग रहा है यही को उल्टा कर दिया। तो ठीक है, मैंने सेट कर दिया अभी, तो आप देख सकते हो मैं रेडी कर दिया। तो अभी देख सकते हो पूरा ओके हो गया है। अभी ये साउंड दे रहा हूँ ये आ रहा है, बी साउंड दे रहा हूँ ये आ रहा है। तो अभी देख सकते हो ये और बी साउंड ओके है, और साउंड भी नहीं आ रहा है, जो खरखर करके आवाज़ आ रहा था वो भी नहीं आ रहा है। और देख सकते हो तो अभी ओके है। पहले मोनो मोड में था, अभी मैं स्टूडियो मोड में कर दिया, ताकि एक ही कॉर्ड से दो ना साउंड आए। पहले चैनल ए पे लगाने से दो साउंड आ रहा था, लेकिन वॉल्यूम बी काम कर रहा था, चैनल ए पे लगा रहा था तो बी वॉल्यूम दे रहा हूँ तो चैनल ए पे वॉल्यूम आ रहा था। तो अभी ऐसा नहीं है, अभी सही है। तो अभी देख सकते हो ओके हो गया है, और आप साउंड भी सुन सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे साउंड कैसे कैसे आ रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू दोस्तों, देखते रहिए इसी तरह मेरे चैनल को। थैंक यू।